दोस्तों अगर किसी को कितनी भी पुरानी खांसी है या बदलते मौसम और प्रदूषण के कारण सर्दी जुकाम अथवा खांसी हो जाती है तो उनके लिए इस वीडियो में एक रामबाण इलाज बताया गया है। इस रामबाण घरेलू उपाय से खांसी मात्र कुछ ही दिनों में जड़ से खत्म हो जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए जिससे ये आयुर्वेदिक इलाज अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो आइए शुरू करते हैं यह वीडियो। दोस्तों खांसी का घरेलू इलाज करने के लिए हमें चाहिए एक छोटा चम्मच शहद, 15 से 20 तुलसी के पत्ते, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का और 3 से 4 ग्राम हल्दी। अब सबसे पहले अदरक और तुलसी के पत्ते को साथ में मिलाकर ओखली में अच्छी तरह से कूटकर मिक्स कर ले और साथ ही इसका पेस्ट बनाने के लिए इसमें 2 से 3 चम्मच पानी मिलाए। अब जब पानी, अदरक और तुलसी के पत्ते अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब इन सभी को किसी बर्तन में छान कर ले लीजिए। अब इसमें 1 चम्मच शहद और हल्दी दोनों को मिलाकर अच्छी तरह से हिलाइए जिससे ये चारों अदरक, हल्दी, शहद और तुलसी के पत्ते मिक्स हो जाए। तो इस तरह दोस्तों आपके लिए खांसी की दवाई तैयार हो गई है। अब आइए देख लेते हैं इसका सेवन कैसे किया जाए। यह दवाई छोटे बच्चे को दिन में 3 से 5 बार 1-1 चम्मच पिला दीजिए, जबकि एडल्ट के लिए 2-2 चम्मच 4-5 बार दिन में सेवन करनी है। यह दवाई सिर्फ 1 दिन में ही जबरदस्त असर दिखाना शुरू कर देती है, इसलिए इस दवाई का सिर्फ 2 दिन प्रयोग करने पर ही आपकी खांसी काफी हद तक कम हो जाएगी। आप अपनी खांसी की तीव्रता के अनुसार इसकी मात्रा और दिनों में बदलाव कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है दोस्तों खांसी के लिए ये टिप्स बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और साथ ही ऐसे ही महत्वपूर्ण हेल्थ टिप्स की वीडियो देखने के लिए इस चैनल फेमस होम रेमेडीज को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को जरूर दबाइए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपका दिन शुभ हो।